गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मोजित। तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही। तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज़ पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकईबा। नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखर घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल भिडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम। नंबर 1 एणिकी ट्रेन धूमपान कले भी भिख मागिले भी हेब ना जेल अनेक किसी पुराना नियम परिवर्तन करने भारतीय रेल विभाग पक्षर केंद्र सरकार को एक प्रस्ताव दी तेज केंद्र सरकार को पठाई प्रस्ताव में भारतीय रेल नियम अधिनियम 1989 दुईटी नियम परिवर्तन करने अनुरोध कर तेबे यही प्रस्ताव अनुसार IRR धारा 144 संशोधन करने को कहुई। रेल कि स्टेशन में धूमपान तथा बीड़ी सिगारेट टाणुवा एवं भिख मागुवा व्यक्ति को जेल पठा न जाई सेमानक विरोध में दंड विधान करार व्यवस्था करी भारत रेल आईन धारा 167 संशोधन करी प्रस्ताव रखा जाइछि। नंबर 2 स्थगित है OJE ऑनलाइन परीक्षा महामारी स्थगित है OJE ऑनलाइन परीक्षा तेबे एने दक्षता विकास और वैषयिक विकास विभाग पक्षर सूचना प्रदान करा एवं OJE ऑनलाइन परीक्षा सेप्टेम्बर 9 ରୁ 15 तारिख जाए होगापी स्थिर होता तेबे एथिपे राज्य में 21टी और राज्य बाहर 3टी परीक्षा केन्द्र मध्य धार्य करा राज्य बाहर अर्थात रांची कोलकाता और पाटना रे परीक्षा केन्द्र होता तेबे आसंता मासरे OJE ऑनलाइन परीक्षा हो पारे बोली सूचना रही। नंबर 3 राज्य में पुणी 5टी स्वतंत्र ट्रेन चलाचल पूर्वतट रेलपथ पक्षर 5टी अंतरराज्य स्वतंत्र ट्रेन चलाचल करने को निष्पत्ति नि तेबे आसंता 12 तारिख भुवनेश्वर दुर्ग भुवनेश्वर स्वतंत्र ट्रेन दैनिक चलो यह भुवनेश्वर राति 7:55 छाड़ 13 तारिख अपराह 4:10 दुर्ग ठारू छाड़ तेबे भुवनेश्वर और दुर्ग मध्य कटक ढेंकानाल तालचेर अनुगुल सम्बलपुर बरगढ़ बलांगीर टिल्लागढ़ कंटाबांजी दे यह ट्रेन चलो से बोली रेगड़ा मार्ग दे विशाखापाटना और कोरबा मध्य विशाखापाटना कोरबा विशाखापाटना स्वतंत्र ट्रेन चलाचल कर तेबे आसंता 12 ରୁ विशाखापाटना राति 8:05 छाड़ 13 ରୁ कोरबा अपराह 4:10 छाड़। नंबर 4 राति 10:30 जाए खोला रहा मद दुकान राज्य में मद दुकान खोलिबार समय परिवर्तन करा तेबे कंटेनमेंट जोन व्यतीत समस्त मद दुकान और काउंटर एणिकी दिन 10:30 खोल आउ मध्य राति 10:30 जाए मद दुकान समस्त खोला एवं पूर्वर महामारी मद दुकान खोलिबा नै किछि नियम रखा जेमितिक मास्क और सामयिक दूरता बाध्यतामूलक थिला सेहीपरि किछि दिन तले ऑनलाइन जरिए मद बुकिंग पर सरकार निष्पत्ति नेथिले यापरे नियम परिवर्तन करा जाई मद दुकान खोलिया को निष्पत्ति निया। नंबर 5 विद्युत बिल पैठू आरंभ कर पासपोर्ट तैयारी एणिकी सबु हेब डाकघरे महामारी समय लोकों को सुविधा देवा लक्ष्य भारत डाकघर 73 सेवा आरंभ करने को निष्पत्ति नहीं तेबे यही सुविधा गुड़िक भितर रही विद्युत बिल पैठ पासपोर्ट वृद्धा पेंशन विधवा पेंशन बीमा भली गुरुत्वपूर्ण काम रही काम गुड़िक लोकों को एटी सेठी किछि आवश्यकता नहीं समस्त काम एवं आपण निकटस्थ डाकघरे हेब तेबे मिलिथिबा सूचना मुताबक केंद्र सरकार खूब शीघ्र पूरा देश में कॉमन सर्विस सेंटर खोलिबा प्रस्तुति चलाइछन्ति एही सेंटर में लोकों सुविधा सह जड़ित 73टी नियम करा किंबा काम करा तेबे महामारी काल में ऑफिस रे जेपरि भीड़ न हेब सेतिपे एही सेंटर गुड़िक खोलिबा निष्पत्ति नैछन्ति सरकार। नंबर 6 विधानसभा पूर्व सबु विधायकों हेब महामारी टेस्ट विधानसभा हेबा पूर्व सबु विधायक और स्टाफकर हेब महामारी टेस्ट जेबे विधानसभा बसिब तार 2 दिन पूर्व यही महामारी टेस्ट हेब तेबे यहाको नै जड़े वरिष्ठ अधिकारी एने सूचना प्रदान करिसन्ते तेबे से कहते विधानसभा स्वतंत्र काउंटर हो सबु विधायक और स्टाफकर आर्टिफिशियल टेस्ट करा एवं विधानसभा 5 दिन पर विधायक मानकर रैपिड टेस्ट करा सह विधानसभा को आसुवा वरिष्ठ ऑफिसर मानक एंटीजन टेस्ट करा से कहते। नंबर 7 एबे भी आसला वर्षा को नहीं बहुत बड़ खबर
राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु दुर्बल स्थिति रही। यह सप्ताह आसंता सेप्टेम्बर 12 तारिख पर्यंत राज्य में बहु जिले में कालबैशाखी जनित वर्षा होबार संभावना रही। तेज एने भुवनेश्वर स्थित आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना जारी कर तेज जारी होता सतर्क सूचना अनुसार कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी केन्दुझर मयूरभंज सुंदरगढ़ केन्द्रापड़ा बलांगीर ढेंकानाल बालेश्वर भद्रक नयागढ़ खोर्धा जिले में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा सांग को केते स्थान में वज्रपात होबार संभावना रही। तेबे यह दृष्टि रखी समस्त जिलापाई आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर हलदिया चेतावनी बा येलो वार्निंग जारी कर वज्रपात और वर्षा समय तथा निरापद स्थान को बाहर को न जावाई समस्त को परामर्श दि जाएगी। नंबर 8 मुंबई में 4 दिन भितर 3 थर भूमिकंप अनुभूत। गतकाली सकाले प्राय 8टा समय मुंबई में मृदु भूमिकंप अनुभूत होती। तेबे रिक्टर स्केल यह भूमिकंपर तीव्रता थिला 3.5। तेबे मुंबईर 102 किमी उत्तर में यह भूमिकंपर केन्द्रस्थली थिला एवं भूमिकंप जोगु कहार प्राणहानि और आहत होइतिबा नै कौनसी स्पष्ट सूचना मिली नाही। तेबे महामारी संकट समय मुंबई में दाऊ साजिଛି भूमिकंप एवं गत 4 दिन भितर 3 थर भूमिकंप अनुभूत होइतिबा जଣା पड़िछि। तेबे गत शनिवार दिन 2.7 तीव्रतार भूमिकंप अनुभूत होइतिला जार केन्द्रस्थली मुंबईर ठारू 98 किलोमीटर दूर में थिला। सेहीपरि शुक्रवार दिन सकाले 2.8 तीव्रतार भूमिकंप होइतिबा बेले यह केन्द्रस्थली मुंबई ठारू 10 किलोमीटर उपरे केन्द्रस्थली थिला। नंबर 9 राज्यर पुणी 10 जनक महामारी मृत्यु। राज्य पर दुख खबर राज्य में पुणी आज 10 जनक महामारी मृत्यु घटी। तेज यह मिसे राज्य में मोट मृत्यु संख्या 556 को वृद्धि पाई। एने राज्य सूचना और लोक संपर्क विभाग पक्षर सूचना प्रदान कर तेबे महामारी मृत्यु घटी संक्रमित मध्य गंजाम जिलूर 3 जन रही बेले भुवनेश्वर कटक कोरापुट कलाहांडी नयागढ़ और रायगड़ा जिलूर जड़े लेखा मृत्युवरण कर। नंबर 10 पर्यटकों आसला खुशी खबर ताजमहल खोलने नहीं घोषणा है तारीख। ताजमहल और आग्रा किला बुलबार रुचि रखुवा लोकों आसला खुशी खबर। तेबे लॉकडाउन पर ठारू बंद हो रही ताजमहल और आग्रा किला पर्यटकों खोलने को जाऊँगी। तेबे आसंता 21 सेप्टेम्बर ठारू यह 2टी स्मारक खोलने को निष्पत्ति होइछि एवं अलग 4 पर आग्रार थिबा अन्य स्मारक खोल जाइथिला किंतु कंटेनमेंट जोन आसुथिबारु ताजमहल और आग्रा किला खोलिया को अनुमति मिली नथिला। नंबर 11 आसला उज्ज्वला योजना को नहीं बहुत बड़ खबर। एबी भी आसला उज्ज्वला योजना को नहीं बहुत बड़ खबर जहाँकि आपण मानक पई ए खबरटी बेस गुरुत्वपूर्ण रहिबो। तो जो मानकर एणिकी राशन कार्ड किंबा आपणकर गरीब श्रेणी अंतर्भुक्त अछंती तेबे आपण माने एबे ही उज्ज्वला योजना रे शामिल होई परिबे किंबा आवेदन करि परिबे एवं जदि आपण माने आवेदन करंती तेबे आपण मानकु एही मासरे मागणा रे आपन गैस सिलेंडर दिया जहाँकि सरकार एवं घोषणा कर सारी जहाँकि आपण बहुत बड़ा खुशी खबर एवं आपण मैंने बेसी डर नक आपण आवेदन करूँ एवं यार आवेदन शेष तारीख रही 30 सेप्टेम्बर पर्यंत जहाँकि आपण मानक हेल्पफुल खबर। तो फ्रेंड्स आपण मानक मध्य क्यों मैंने ए सामिल अच्छा कि सामिल ना आमको निश्चय कमेंट कर जनातु। नंबर 12 डीआरडीओ को बड़ सफलता एवं शत्रुओं भारी पड़ भारत मिसाइल। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन आज स्वदेशी रूप विकसित होता स्पीड मैच प्रोपेंशन सिस्टम प्रयोग कर हाइपरसोनिक टेक्नोलोजी प्रदर्शनकारी जानर सफलतापूर्वक परीक्षण करिछि। तेबे प्रतिरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह एने सूचना प्रदान करछन्ते एवं राजनाथ सिंह ट्वीट जणाइछन्ते जे ई सफलता पर एबे परवर्ती पर्यायर प्रगतिर शुभारंभ होइछि। तेबे डीआरडीओ एवं वैज्ञानिक मानक राजनाथ यार शुभकामना जणे कहते जे संस्थार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आत्मनिर्भर भारत स्वप्न को साकार करने लगी पड़े बोली से कहते। नंबर 13 नवेम्बर सुधा सबु चाषी भाई पाइबे 2000 टंका। चाषी आसला खुशी खबर। चाषी केंद्र सरकार कर स्वतंत्र योजना। तेबे जो योजना माध्यम सरकार देवे 2000 टंका। तेबे 20 दिन मध्य चाषी भाई बैंक अकाउंट को टंका पठाई केंद्र कृषि मंत्रालय। तेबे अगस्ट 9 रे प्रधानमंत्री 8.5 कोटी चाषी बैंक अकाउंट को 17,000 कोटी टंका ट्रांसफर करथिले। तेबे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना यही टंका दिया बेले केंद्र सरकार स्पष्ट करछन्ते एवं 30 लाख चाषी बैंक अकाउंट को सरकार 2000 टंका लेखे पठाई जहाँकि चाषी भाई बहुत बड़ खबर एवं नवेम्बर सुधा चाषी अकाउंट को पुणी 2000 टंका पठाଯିब जहाँकि यही योजना सामिल हेबे आउ 2 कोटी चाषी। तेबे यह पूर्व 8 कोटी 81 लाख हिताधिकारी को यही योजना सामिल करा जायछि एवं आउ मध्य जदि आपण बैंक अकाउंट को टंका आसीना एपर्यंत जदि आपण नाम थाई जदि आपण पीएम किसान योजनार आपण चेक करी आपण डॉक्यूमेंट को फुलफिल कर कारण चलित वर्ष नवेम्बर मास सुधा आउ 2 कोटी चाषी को यही योजना सामिल करने को सरकार योजना करिसंती।
नंबर 14 एसबीआई रु बाहर 30,000 कर्मचारी। भारतीय स्टेट बैंक निज कर्मचारी संख्या कमेवा योजना चलाई। तेज देशर सर्वबृहत बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पक्षर स्वेच्छाकृत अवसर स्कीम VRS प्रस्तुत कर बैंक 30,190 जन कर्मचारी यह स्कीम योग्य विवेचित होती। तेज सूचना मुताबक VRS स्कीम चिठा प्रस्तुत हो सारी बेले यह बोर्डर अनुमोदन अपेक्षा रही। यही योजना अनुसार 30,190 जन कर्मचारी ब्याहरु छटे हो पारती। नंबर 15 आसिला कालिया योजना को नहीं बहुत बड़ खबर। एबे भी आसिला कालिया योजना को नहीं बहुत बड़ खबर जहाँकि आपण खबर हेल्प रही। तो देखो भाई मैंने यही कालिया जो मान डॉक्यूमेंट ए फाइनाल स्टेटस इनएलिजिबल शो कर आप योग्य होबे तेबे आपण निकटस्थ ब्लॉक को जाई सीधा सलख आप BNO ऑफिसर को साक्षात करंतु एवं जो हिताधिकारी मानकर किछि दिन पूर्व आपण डॉक्यूमेंट पेंडिंग थिला एबे अनेक भाई मानकर एबे डॉक्यूमेंट एबे एप्रूव हेबारे लागि जहाँकि आपण मानक बहुत बड़ खुशी खबर से आपण मैंने भी चाहिए आपण डॉक्यूमेंट निजर आधार कार्ड किंबा आपण टोकन नंबर साहाय्य आपण डॉक्यूमेंट को चेक करें। एवं यही काला योजना जो मान डॉक्यूमेंट एबे एप्रूव हो सारी किंबा यही टंका देवा पूर्व जब एप्रूव हो किंबा आपण समस्त विवरण जब सठिक थी तेज आपको पुणी ये समस्त हिताधिकारी टोटाल 32 लाख हिताधिकारी को पुणी टंका मिलवा जाऊँगी जहाँकि आपण मानक बहुत बड़ खुशी खबर जहाँकि यही काला योजना एवं सेमती किसी टंका देवार तारीख पर्यंत एनाउंस होना कि ऑफिशियल एनाउंस होना तेणुक आपण मैंने किसी दिन अपेक्षा करूँ कारण यही जांच प्रक्रिया न सर पर्यंत आपको ये टंका मिल पार ना से आप किसी दिन अपेक्षा करूँ एवं जो दिन यही टंका देवार तारीख घोषणा होमें आपको आ गोटे भिडियो मध्यम आम यही चैनल मध्यम सर्वप्रथम जनईदेवु ताको देखिए आप कन्फर्म होइबे।